हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास फर्स्ट का इंग्लिश का चैप्टर सेवन दा हैपी बर्ट Once there lived a beautiful bird Once का मतलब होता है एक पार Lived का मतलब होता है रहना Beautiful bird का मतलब है सुन्दर पक्षी एक पार एक सुन्दर पक्षी रहता था Her feathers were of seven colors Feathers का मतलब होता है पांग Seven colors का मतलब होता है साथ रह एक पार एक सुन्दर पक्षी रहता था उसके जो पांग थे वो साथ रंगों के थे It looked like a rainbow Rainbow का मतलब होता है इंदर धनुष उसकी जो पांग थे वो इंदर धनुष की तरह रंग भी रंगे थे She was very happy and flew from tree to tree Very का मतलब होता है बहुत Happy का मतलब होता है खुश Flew का मतलब होता है उड़ना Tree का मतलब है पेड वो जो पक्षी थी वो बहुत ज़दा खुश थी और वो एक पेड से दूसरे पेड पे उड़ती रहती थी The other birds like the color of the feathers Other birds का मतलब होता है दूसरे पक्षी Like का मतलब होता है पसंद करना Colors का मतलब है रंग Feathers का मतलब है पांक जो दूसरे पक्षी थी उस रंग भी रंगे Colorful bird के पंखों को पसंद करते थे They all wanted to play with her Wanted का मतलब होता है चहाना Play का मतलब होता है खेलना विदि का मतलब है साथ जो दूसरे पक्षी थे वो उस colorful bird के साथ खेलना चाहते थे The colorful bird did not like the other birds Colorful bird का मतलब है रंग बिरंगा पक्षी Other birds का मतलब है दूसरे पक्षी वो जो colorful bird था वो दूसरे पक्षियों को पसंद नहीं करता था She said you are She said you all are ugly अगली का मतलब होता है बत सूरत उस पक्षी ने कहा तुम सब गंदे हो बत सूरत हो I do not like you Not का मतलब होता है नहीं Like का मतलब होता है पसंद करना You का मतलब है तुम उस वो सुन्दर पक्षी ने colorful bird ने कहा कि तुम सब बत सूरत हो मैं तुम्हें पसंद नहीं करता All the birds wanted to touch her feathers Birds का मतलब होता है पक्षी Wanted का मतलब है चहना Touch का मतलब है चूना Feathers का मतलब है पंक जो सभी पक्षी थे वो उस colorful bird के Feathers को touch करना चाहते थे They like the color of the feathers Like का मतलब होता है पसंद करना Colors का मतलब होता है Rung Feathers का मतलब होता है पंक जो दूसरे पक्षी थे वो उस colorful bird के Feathers को touch करना चाहते थे और उसके जो रंग बिरंगे पंक थे उन पक्षियों को अच्छे लगते थे The crow Sad I like the red color very much Crow का मतलब होता है कौवा Like का मतलब होता है पसंद करना Red color का मतलब है लाल रंग Very much का मतलब है बहुत कौवे ने कहा कि मुझे लाल कलर बहुत ज़्यादा पसंद है The sparrow sad Look how beautiful the yellow color is Sparrow का मतलब होता है चिडिया Sad का मतलब होता है कहना How का मतलब है कैसे Beautiful का मतलब है सुनदर Yellow का मतलब होता है पीला रंग चिडिया ने कहा देखो कि पीला रंग कितना सुनदर है Colorful bird का मतलब है रंगी रंगा पक्षी But का मतलब है किंतू Shouted का मतलब है चिलाना Go away का मतलब होता है चले जाना Dirty का मतलब होता है गंदा Feeders का मतलब होता है पंक जो colorful bird था वो उन पक्षियों पे चिलाया उसने का चले जाओ यहां से चले जाओ तुम मेरे पंकों को गंदा कर दोगे The birds flew away Flew का मतलब होता है उड़ना वो पक्षी थे वे दूर उड़ गई Now the colorful bird was very sad Very का मतलब होता है बहुत Sad का मतलब होता है उदास अब वो colorful bird था वो बहुत ज़दा उदास हो गया Tears Roll down her eyes Eyes का मतलब होता है आखे उसकी आखों से आसूल उडग गए She had no friends No friends का मतलब होता है कोई मित्रनी होना उस पक्षी का कोई मित्रनी था No one played with her Plate का मतलब होता है खेलना अब उसके साथ कोई नहीं खेलता था She was very lonely Very का मतलब होता है बहुत Lonely का मतलब होता है अकेला जब वो पक्षी सारे उससे दूर चले गए तो उसका कोई भी मित्रनी रहा और उसके साथ कोई नहीं खेलता था और वो जो पक्षी था वो बहुत ज़्यादा You are very proud Sad का मतलब होता है कहना Beautiful bird का मतलब है सुन्दर पक्षी You का मतलब होता है तुम Very का मतलब है बहुत Proud का मतलब है गर्व उस बुद्धिमान उल्लू ने जब उस पक्षी को रोते वे देखा तो उसने उस beautiful bird से कहा क्या तुम्हें अपने आप पर गर्व है You have no friends now जब तुम्हारा कोई भी मित्र नहीं है The bird asked I am very sad What shall I do now Ask का मतलब होता है पूछना Very sad का मतलब होता है बहुत ज़्यादा उदास What का मतलब है क्या Do का मतलब होता है करना Now का मतलब है अब उस पक्षी ने कहा मैं बहुत उदास हूँ अब मैं क्या करूँ Go and talk to the other birds Let them feel your beautiful feathers and be happy Go का मतलब होता है जाना And का मतलब है ओ Talk का मतलब होता है बात करना Other birds का मतलब है दूसरे पक्षी उस उल्लू ने कहा तुम जाओ और दूसरे पक्षी से बाग करो और उन्हें अपने सुन्दर पंखो को महसूस करने दो और खुश रहो The bird flew to the tree Where the other birds were sitting Flew का मतलब होता है उड़ना Tree का मतलब है पेड Other birds का मतलब है दूसरे पक्षी Sitting का मतलब होता है पैटना वो beautiful bird उड़कर वहां उस पेड़ पर गया जहां दूसरे पक्षी बैठे थे She said I am sorry I was due to you उस beautiful bird ने कहा कि I am sorry मैं तुमसे माफे मांगता हूँ मैं तुम्हारे साथ कठोर विवार किया Please be my friends I will play with you Please का मतलब होता है किर्प्या My friends का मतलब होता है मेरे मित्र Play का मतलब होता है खेलना With you का मतलब होता है तुम्हारे साथ उस beautiful bird ने कहा मैं तुमसे माफे मांगता हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कठोर विवार किया Please तुम मेरे मित्र बन जाओ I will play with you में तुम्हारे साथ खेलूंगा The other birds were very happy They said dear beautiful bird Let us be friends once again जो दूसरे पक्षी थे वे खुश हुए उन्होंने कहा सुन्दर पक्षी से कि चलो एक बार हम फिर से मित्र बन जाते हैं The colorful bird smile and begin to play with them Colorful bird का मतलब है रंग बिरंगा पक्षी Smile का मतलब है हसना and begin to play with them Begin का मतलब है शुरू Play का मतलब है खेलना वो colorful bird ने smile की और उन्होंने पक्षी के साथ खेलना शुरू कर दिया Now she had many friends Now का मतलब है अब many friends का मतलब है कई सारे मित्र अब colorful bird के धेर सारे मित्र हो गई है Okay, thank you बच्चो